अमेरिकन सोल्जर राइफल के साथ एक ऐसा चीज कर देते जिससे सामने वाला एनिमी इन लोगों के सामने टिक भी नहीं पाता था। तो देखो, अमेरिकन सोल्जर एक राइफल को काट के उसे मशीन गन से जोड़ देता है, जिससे ये गन 1 मिनट के अंदर 1200 गोली फायर करता था और इसकी वजह से दुश्मन इन लोगों के सामने कुछ भी नहीं कर पाता। लेकिन ज्यादा देर गोली फायर करने से ये मशीन गन गर्म होकर फट जाता था। इसीलिए सोल्जर मैगजीन को एक के ऊपर एक रख के उसे टेप से जोड़ देता है, क्योंकि ये सोल्जर अगर ऐसा ना करते तो उसे रिलोड की वजह से मरना पड़ता। और इस 2 मैगजीन के वजह से इस सोल्जर को 1 सेकंड लगता है इस बंदूक को रिलोड करने में, जिससे ये सोल्जर बहुत एनिमी को मार पाता है।